क्या हुआ था, धड़ाधड़ उड़ाया जा रही। बहुत पैसा उड़ा दिया उन लोगों ने। चार्ज में लगेगा नहीं हम आपको क्या ऊपर चार्ज में साला के बतिया ने कहा बतिया चटनी के साथ खा लिया। ये अंडा पकौड़ा ये पानी ले पानी पानी ये समोसे खा ले ये पानी माजा ये पानी ये ले पानी ले माजा ले ये ले पानी माजा